बउआ सब कुछ पैक कर लियो अच्छे से। कर लेंगे का क्या मतलब है, 4 घंटा में ट्रेन है तो जल्दी करो। अंकित कह रहे थे वहाँ पे 2 घंटा वेट ही करना पड़ जाए पर जल्दी निकलो। हाँ नहीं ट्रेन छूट जाएगा तो फिर कोई दूसरा उपाय नहीं है। हाँ निकलो निकलो जल्दी करो। हाँ भैया बोलो। मम्मी तो किचन में है। लग गई ट्रेन मम्मी, लग गई ट्रेन, लग गई। हेलो बउआ बोले कि स्टेशन पर से ही 3 बोतल पानी का खरीद के रख लो, बार बार ट्रेन से नहीं उतरना। सुनो गैस वैस भी रखे हुए हो क्या? ना उसको बैग से निकाल के शर्ट के अंदर वाले पॉकेट में रख लो। हाँ और बोले कि बैग को नीचे नहीं रखना, अपने सीट पर ही रखो। क्या? हाँ खुल गई ये ट्रेन खुल गई। जय गणेश भगवान। पुत्र आपके 2000 रुपया कैश लेके निकले हैं। यात्रा करने वक्त इतना रकम लेके चला जाता है, मैंने हद है। देखी सानू देखी, सुन ली ना अभी तुम। अभी बेचारा मेरा बच्चा आया भी नहीं, इनका नाटक शुरू हो गया, नाटक। बस्ती करके कोई जगह है, वहाँ पे ट्रेन रुकेगी 25 मिनट। बेटा बोले बस्ती में 25 मिनट का स्टॉपेज है, रुकेगी वहाँ पर। हालांकि वहाँ पर इंजन बदलेगा, वहीं से उतर करके कुछ खाना ले लो और बैग साथ में लेकर के जाना, सीट पर मत छोड़ना। सुनो गैस ठीक से रखे हुए हो ना, चेक करते रहना बराबर। चलो ठीक। बाप रे बाप, 2000 रुपया ना हो गया कि जान का जपाल हो गया। आप ले लीजिएगा हमसे 2000। आ जाने दीजिए उसको सही सलामत ना, तबाह करके रख दिए हैं ना।